ଏବେ ଆମେ ଯାଉଛୁ ହର୍ସ ରାଇଡିଂ एंड चल सब काठे दे दीची खरा बहुत अच्छी बट खरा रे बुलियार मजा अलग ठंडा भी लगुच खरा थाई कि भी ठंडा लगुच मत शिखा इच्छा हो श्रीलंका बट शिखिबानी सीरियसली एते जोर खरा हो फिर भी मो चुट्टी गुड़ा पूरा माने बहुत ठंडा लगुच पूरा भाई अभी गुलमार्ग घूमेंगे हम नजारा तो देखो फर्स्ट राइट हेलो आप नाला शम्स हम बुला सीख शम्स विंटर से में सब वाइट रहता है ना विंटर के टाइम यहाँ पे नहीं बड़ा को जो आप लोग दिखाएगा ना आगे गलत कोर्स विंटर के टाइम उसके अंदर स्केटिंग हर चीज चलता है बड़ा बड़ा पापा हां बना फोटो सो ये भी हमें बोलू एंड ओ खुद का बना रही है आपका नहीं बना रही है हां खुद का बना रही हो साहब का नहीं बना रहा है हम व्लॉग बना रहे हैं ब्रो भाई का तो फोटो लिए हैं भाई नहीं छोड़ो मत आप स्माइल कर रहा फोटो ले रहा है मैं बोल रहा है मैंने पकड़ कर आप स्माइल कर रहा फोटो ले रहा है वो स्माइल करो हां पोज ऐसी से दिन 15,000 रुपए के गुरियन दो 15 उसका राइजिंग कितने सारे फ्लावर्स आप ना आओ सोलो फार्म तू या हां बेगा खाना बुचस पान बीमार हो ते के हेयर न मने तेलियो अगर ते बीमार छु मेरा बुआ से घर मेरा बुआ से घर बुखार उतरे से नियल तो बुझ चला ते के हेयर न मने तेलियो वाली घर हुआ कि हमारा धूप यहां से खत्म हो जाएगा ठीक है ना धूप हमारे को नहीं पड़ेगा पार्ट नंबर 1 चदाला वसुन से खाची ये तो बहुत बढ़िया लागु छी हां वो चाहिँ मोबाइल बचाएर राख्छु तपाईहरु अगर कन्टिन्यू निना छ्न त गास्नस कर सुकार चुइसनस कोन भाषा मु किछि बुझ्बानी क्या पता खुदाहरु सुलो भन्ने पता बस्दैन यपर क्या हो यपर यसका पोइन्ट हावा सब कपल्स माने जाउछन्ती वो हो गया डिस्ट्रिक्ट बारामूला यू पॉइंट वो देखो पूरा नीचे का
ये वालों ने इस बोनी बनाने पाला पाया ये वाला। हाँ यहाँ का वीडियो बनाओ, नीचे का भी बनाओ। व्हाट ए ब्यूटी यार। लद्दाख में बर्फ मिलेगा आपको, यहाँ से जाके लद्दाख जाना पड़ेगा। खर्चा आएगा फोन मुझे पे। मैंने पतिम साइड पन की खुदा सुन सुबह में तो खाली धोला टोलस में गोना ढोला तेम का चीज न्यू ओ या चावल फारम वाचे पर कितना सुना ए हे मु ट्राइपॉड टा आनथिले भलो इना ठीक से बैठो आप आ रही वेट ज्यादा है इसलिए वेट नहीं जम रहा। मैंने सबडू हस कथा मु आराम से जाऊ हाथ छाड़ी के भी जाऊ कि मो भाई ना एते वेट जे तबे गोटे गार्ड दरकार हैला एंड से ताऊ धरी की चलौछंती तबरे पुनी कोन ना से धर तार गोड़ खसौची गोड़ा थुदो का कहिबो नहीं मेरा वजन ज्यादा है ना, वजन का चिंता नहीं है। आपके साथ बॉडीगार्ड है, बॉडीगार्ड बॉडीगार्ड वाली थी पागल। जरा रबो ये हो होता हूं दस रब बिता जाओ सा खार कर गो गुलमार्ग रे बुली देखी भाई ना भाई को तो हमेशा डर मगर से पता ये मैं स्ट्रीम से किम ले तो मैं सही सही था ना समझेंगे पकड़ो ना गिर जाऊंगी मैं पूरा साइड जा रहा है। बैलेंस बराबर रखो ना, बैलेंस बराबर रखो। गिरेगा नहीं, घोड़ा कहाँ गिरेगा, घोड़े का जान इंसान से प्यारा है। फिर भी मुझे डर लगा। अभी तक आप ध्यान कर रही थी घोड़े पे, अभी डर लग रहा है। अरे पूरा साइड में नीचे देख रही हूँ ना। Oh my God! Wow! What a place, bro! Ah! Main. area. Mozo. Emsin Gavçı area. Kimsin? Emsin kere dağıtsın. Ha. Emsin Gava kere dağıtsın. You know? Ya भाई, बहुत बड़ा चीज़ सोचा। अरे भाई, मैडम हंस रही है, क्या हो गया ऐसा? ये चाम चाम पूछ कौन बोला क्या बिखिरन क्या बोल रहा है? सुबह रहा जिला को क्या बोल रहा है? भाई ना केंदी लागुची? क्या? पापा ना पापा एक कम से कम 5 लागुची फुल एडवेंचर ना? आशा बटवार मते मजे लागुची एमती सब राजा माने जाउथिले ना? ओ माय गॉड एकच गुरीस गया तिमस दोय त्रिशा कोता तेवन दोन वे खले मगे हां तिमरे जोई का ब्रेकी ओ सुनसा बोल मोर गागे कोता म मांद्र कोची पाछाना बुटता गुड एवढा सब बरफ हे जे ना एवढे आसंतिनी विंटर टाइम रे
बट आम्ही जेहेतु समर 15-16 फूट स्नो होता है. आहा समर आसचु सो बुलाबुली तो चलिबो. डर लग रहा है तुझे? नहीं मजा आ रहा है. मजा आ रहा है? अभी तो बोल रहा था डर लग रहा है. भूसा थोड़ा विषय से बिट एक हो गया भाई साहब. सीनरी कहाँ मिलेगा? देखो सीनरी क्या है. वाओ व्हाट ए व्यू. जन्नत ब्रो. मगर मैं ऐसे बस आई मिसाल शू पीछे मना शुक्ला तिला छिने मिस उस बरगू छियो कि मना सिया पाई क्या है? ये जंगल कितना बड़ा है. सावा होगी फंस. ये रखना चाहिए ना. मैंने बोल रहा. ये देखो मेरा हालत देखा. अभी देखो आगे दिखाएगा हालत क्या हो गया. भाई गाली पड़ीला. नहीं छोड़ा आपको. गिरने वाला था मैं. देखता है कहीं बालों मत आएगा. नीचे से देख रहा है. गुस्सा बहुत. कुछ नहीं देख रहा है. वो चल रहा है बेचारा. देखो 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 कितना गुस्से में. आजा क्या था शांति यार. और सब थे वो वैसे भाईना केमती लागुची. भाईना केमती लागुची. पैर में दर्द हुआ थोड़ा. अभी हम उसका पैर में भी दर्द. चल नहीं पा रहा है पीछे का पैर. इसलिए नीचे देख रहा है. वाह ओच्या पाय रोड आहे ना पासून वजन वो मात्र आहे बरगुत ब्रू वजन इकडे काम की नाही मस अगर वो लोड सिस्टम दिवा काल यो उनसे अक्सर लमा 5 की रिप्यो मैं 1 महीने से बराबर हुई थी यार. हट हम अभी अंदर घुसेगा यहां से. रोड हमारा खत्म. ଏବେ ଜଷ୍ଟ ସେ ପଡ଼ିବା ମାନେ ପଡ଼ିବାର ଥିଲା. ମୁଁ ତାଙ୍କୁ କହିଲି ଯଦି ପଡ଼ିଲା 5-6 ସେକେଣ୍ଡ ପୂର୍ବରୁ ମୋତେ ଟିକେ କହିଦେଇଥାନ୍ତ ମୁଁ ଭିଡ଼ିଓଟା ବନେଇ ଦେଇଥାନ୍ତି. ବନେଇଥିଲେ ଆଗରେ ଆଡ୍ କରି ସେ ଆଉଥରେ ପଡ଼ିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁ. ब्रदर ये कौन सा जगह है? फिर से गिरेगा देख के. पड़ी नहीं. आराम से धीरे धीरे. ओह शिट. ये पानी कहाँ से आ रहा है? ये ऊपर से आता है. पानी में ये कर दिया मगजमारी. पानी नहीं होता तो मजा आता है ना. हाँ पानी की वजह से पूरी कितना वाह ऐसा वो कता जायो लूज मत. हां लूज मत. हां सब गछ गुड़ा लंबा लंबा पूरा आइस रही. चल नो कैंपिंग प्लीज. कैंपिंग विल बी प्रोसिक्यूटेड. ओए क्या पर जीवा सा बाबा रे. क्या पर लगा 10 मिनट बाबा. ये क्या ब्लू कलर का? लेवेंडर. अच्छा होपफुली आपण मानू आम वीडियोटा भल लगुथिबो. वहाँ पे क्या कीचड़ ज्यादा है इसलिए हम यहाँ से जा रहे हैं. ओ भाई डरो मत. ये से गिर जाऊंगा. ओ नेट से ब्रो या शू नहीं ब्रो. इस साइड वेट आगे बाड़ी का वेट. बाड़ी का वेट आगे करो. आगे की दो. हो गया. निकल गया राइट से. ओ भाई साहब व्हाट ए व्यू. अच्छा यही कचरा ना.
अब जंगल वाला रास्ता खत्म मला येतेच वालो ना बोन इस का दियो या वाव होती था वालो ब्रोकन या लगता है वाव वीडियो ले लो मगर वापसी में आप हमारे कुछ कुछ करना सर मैंने देखा पास गए इसको ज्यादा टाइट पकड़ना नहीं आराम से हल्के से पकड़ना है ऐसे बर्फ पलटी जाए इसीलिए का मसला है हम इससे ही बात खींच नहीं उतरेगा आगे उतरेगा ना मां वैसे नहीं उतरेगा उतरेगा तो नहीं यहाँ पे ये पोटैटो है यहाँ पे पूरा दिख रहा है ना ग्रीन वाला ये पोटैटो है मैम फोटो लो इसका पोटैटो है हाँ ली कैसा लगा सर गगर ओ मैं ही खरा ये नागबल इसका नाम है नागबल अच्छा अच्छा आगे हो गए न्यू सर आगे हाँ बढ़िया ओ सिटी हाउस अच्छी कितने बूढ़े हम सब कौन थे पेड़ हम किसी को टूरिस्ट को नहीं लाते हैं अच्छा आज पहली बार पूरा साइंस साइड सीन किया हमने थैंक यू भगाना है वाह मजा आसी गला पूरा फुल पटाटो शीट यहाँ पे एडी होची ये हो पोटैटो सीड हाँ शीट फोटोशूट में यहीं पे अच्छा आएगा ना नाइट के लिए यहाँ पे टेंट देते हैं अच्छा हाँ विंटर में आजकल विंटर में नहीं विंटर में कहाँ होगा आज इसीलिए इसका नाम पड़ता है टेंट लगे हैं बहुत दर्द कर रहा है अभी हम उतरेंगे यहाँ से बारिश आने वाला है हाँ बारिश आने वाला नहीं आएगा बर्फ आएगा हाँ स्नो गिरेगा सब ओह अच्छा ना पता पाँच मजा आएगा हो कश्मीरी डॉगी हेलो पूरा अलगा ना ये तो बहुत दूर उतरो अमहर्ष खाई दिया टिके हटे व्यू हाँ जा रही हूँ खुद चली गली है बेटी के चा पी दवा लेट्स गो एडी चा मिलूनी कश्मीरी कावा मिलुची हमें फर्स्ट टाइम टेस्ट करिबो थैंक यू आप नहीं पिएंगे नहीं दो अभी नहीं हमने पूरा बुला बुली सैलाय बे रूम को रिटर्न काली जगह बुला बुली चिल्ड्रन पार्क पूरा फुल चाहिए अच्छा हाफ गुलमर्ग लोग हाट
आज पहली बार आपको पूरा गुलमर्ग दिखाया, वरना हम किसी को दिखाते नहीं पूरा। हाँ थैंक यू। अभी बादल है ना येलो से। हाँ यहाँ पे वीडियो तो मना है ना करना। वेट बा वार फैट स्कूल, चिल्ड्रंस पार्क, रामदोल विलेज। वाओ गुलमर्ग फॉचेरिया। गंडोला एपटे आपको कल उस रास्ते से आना है, इस साइड से नहीं। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ फिशेस है ना, फिशेस। हाँ हाँ कांटों के बगे यही होती है। अच्छा तो वर्षा जोरेसलानी गंडोला ओपन एवरीडे। ओके हम कल आएंगे। हाँ वहाँ पे वो मिशन इन कश्मीर मूवी का गाना घुमरो घुमरो कामरा घुमरो, अच्छा अच्छा वहीं पे शूट हुआ। अच्छा। हाँ। नंबर 1 पे आ गया। ईशान का नाम। वो जो दरख्त है ना, हाँ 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 वहाँ पे अंग्रेज लोगों का 120 साल पुराना चर्च है। वहाँ पे वो जब तक है जान, इसका गाना जिया जिया रे जिया, वहीं पे हुआ। अद्धा खरा अद्धा छै। इतने सारा फूला। वो देखो गंडोला का रास्ता। हाँ गिर जाएगा रे तू। क्या गिर गया जोड़ा? एटा सूर्य मंदिर भितर को बट जाई हेलानी जेहेतु आमर मरी जाती। राइड तो बहुत ही बढ़िया थिला, बहुत ही मजा आसिला। एंड आमे भी जाऊँ होटल। तो 6:28 एपर्यंत भी सनसेट ही ना खरा होची तो दीपर। हाँ बा हाँ पूरा खरा। हाँ से जानी बोधे मो हाथ हाथ से पछुको देखि सेठी देखि खरा पड़छ सेटा कथा कहत। केते जोरे खरा होची। 6:30 श्रीनगर तो 8 संध्या हुए। आ एठी देखा जो केतेटा रहउची मु वेट करछि। बाहर भीतर देखाउची। सो एबे डिनर आमे करिबु गुलमार्ग रे पनीर तरकारी बटर मसाला ता सहित रुटी प्लेन रुटी।